अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अच्छा गाइस, तो अब ईद का जो है ना मतलब तीसरा दिन है, हम लोग जा रहे हैं रश्के में, वो भी टूर के लिए, गबिंजा में देखने के लिए। अच्छा गाइस, आपको कुछ क्लिपें दिखाएंगे और हम जो है ना टूर के लिए रात भी उधर गुजारेंगे, आपको रात की क्लिपें भी दिखाएंगे। और अच्छा गाइस, तो अगर आपको हमारी वीडियो पूरा वीडियो देखेगा, अगर अच्छे लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और एक बार सवार ज़रूर आना और गबिंजा की टूर भी करना, क्योंकि वो बहुत अच्छी जगह है। और आगे भी देखते हैं कि कितने लोग आए हैं टूर करने के लिए। ये आपने देख लिया कितना गाड़ी है, कितना लोग हैं। आप सब उनको दिखाएंगे कि रात में उनके कितने लोग हैं। आप सबको मैं अभी हम पैदल जा रही है गबिंजा के साइड की तरफ। देखो Hi, how are you, friends? I am going and tour. You're going? you're going to Nice. Coming. अच्छा फ्रेंड्स, ये नीचे देखो कितने गाड़ी खड़ी है। अब हम गाड़ी से उतर गए, गाड़ी पार्किंग में छोड़ दी और अभी हम पैदल जा रही है। ये देखो कितने लोग आ गए हैं। अब पैदल का रास्ता शुरू हो गया, तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 मिनट होगा। ये देखो कितनी गाड़ी है। अभी हम लोग जा रहे हैं, जहाँ तक गाड़ी पहुँच सकते हैं हम वहीं पहुँच गए। अभी हम ऊपर जा रहे हैं, पहाड़ों के ऊपर जा रही है, जो मतलब डस्ट वगैरह होते हैं। आपको कुछ क्लिप दिखाएंगे, ठीक है? तो अच्छा गाइज, अभी हम पहुंच गए हैं, तकरीबन शाम का टाइम है, 7 बजने वाले हैं। ये देखो कितने लोग आ गए हैं, ये देखो। गाना जमूंगा गाना लगे ना Isa pa video ko na yung marakal eh. Disi barashi da stak mak panan bikira wali. Oh, ala ka rishina saruchat ka rakman usina. Ahayarano rakman usinde. Tu lugi dia ore. Mal kada kalda prata na kana. بريد مرة خراب شو دي هذا ولي بابر خيمة كانت تاسو بزاقة باقة دغه خي ما يندس ولا بزيك خيمة هي ما ودي بلال لك بس نراوي بديكي Hari kala ka shena dangi ga se. Dekho abe kyun bo rele ka.
अच्छा गाइस, अभी हमने सारे रात इंजॉयमेंट और मतलब टूर वगैरह कर लिए, लेकिन वो सारे ही निकल गए क्योंकि अभी रास्ते में हमारा रास्ता ही ख़राब हो गया। हमारा बहुत बुरा किस्मत है, टूर में कुछ न कुछ हमारे साथ ज़रूर होता है। ये देखो